Welcome back students to standard 9th maths chapter 11 construction, and this is the fourth session. All right, so far we learnt how to construct perpendicular bisector of a given line segment and how to construct an angle congruent to given angle, and of course we did revision of standard 8 where we recalled the construction of triangles with given measures. All right, in 9th standard, we are going to continue the construction of triangles, but with different information about the triangles given. So let's see that construction of triangle given its base, a base angle, and the sum of other two sides. That is very interesting. You have to construct a triangle. Let's say ABC. Then this BC, we call it base. So its base is given. Angle B and angle C, they are called base angles. A base angle means out of two, one angle is given, and the sum of other two sides. Yes, if base is given, one of the angle is given, then the other two sides are AB and AC. And what is given? Sum, AB plus AC, that is given. And you have to construct triangle satisfying these conditions. So how to do that? Let's give an example here. Yeah, first we'll learn its basic. There are two methods, children. This is method one. Yek method one hum karenge. Let's see the question. Construct triangle ABC in which BC is 7 centimeter, angle B is 75 degree, and AB plus AC is equal to 13 centimeter. So BC is the base. ये आपका बेस है. बेस में दो एंगल है, एंगल बी और एंगल सी. उसमें से एंगल बी का मेजर दिया है, सो यू आर गिवन बेस एंगल. ऑलराइट, इफ बी सी इज वन ऑफ द साइड, द रिमेनिंग टू साइड्स आर ए बी एंड ए सी, देयर सम इज गिवन व्हिच इज 13 सेंटीमीटर. तो हाउ टू कंस्ट्रक्ट चिल्ड्रन. ओके, देखो, फर्स्ट यू टेक लाइन सेगमेंट बी सी ऑफ लेंथ 7. ऑलराइट, now there was one question from a student, query from a student asking me, sir, can we take BC directly 7, put 7 here, point here, and join that. Seedha 7 le sakte hai ke nahi? Le sakte hai. Y'all are taught that way only, but remember we are doing the chapter construction, so you have to show construction. Sirf ruler se seedha line segment of length 7 centimeter liya, that is not construction. In construction, you have to use a pair of compass, okay, to show or measure the distance. So how to do that? So not line segment BC. First, I'll draw, of course, ray BX. Here is X and this point is B. Now, how far is C from B? 7 centimeter. For that, I'll take 7 centimeter as the radius of the circle that I'm going to draw next. So that is radius taken, 7 centimeter. Now take center B, radius is 7 centimeter, which cuts ray BX in point C. Now you got BC of length 7 centimeter. So here is line segment BC between the two points B and C, whose length is 7 centimeter. So you have to show this. Uska matlab hai construction. If you take directly, all right, some teachers might allow you to do in that way. But what happens in the board examination when you do not know who will be your examiner, who is going to correct your paper? If he sees BC directly drawn, he might or she might cut some marks. We don't want to lose any marks. So we will do the proper process of construction. I hope children you are getting me. All right, now BC is obtained. Ye triangle ka base mil gaya. Now you want angle B. Ye yahan angle B. So we'll have to construct a ray BY such that angle YBC is equal to 75 degree.
इज दैट क्लियर टू यू चिल्ड्रन? ओके चिल्ड्रन, थोड़ी सी गड़बड़ मैंने की है, ये लाइन सेगमेंट एकदम नीचे लेना चाहिए, ठीक है? इन द नेक्स्ट कंस्ट्रक्शन आई विल डू दैट, ओके? स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन वी कैन राइट लेटर, ओके? यू विल अंडरस्टैंड व्हाट आई एम ट्राइंग टू से, फाइन. नाउ यू वांट टू कंस्ट्रक्ट रे बी वाई सच दैट एंगल वाई बी सी इक्वल टू 75 डिग्री. सो यू हैव टू डू कंस्ट्रक्शन ऑफ 75 डिग्री. कोई भी एंगल का कंस्ट्रक्शन करो, 60 इज द बेसिक्स. सो आपको सेंटर बी से, क्योंकि एंगल बी चाहिए, सो सेंटर बी से ऑलमोस्ट अ सेमी सर्कुलर आर्क ड्रॉ करो, फिर फर्स्ट 60 ले लो. दिस विल बी फर्स्ट 60, दिस नेक्स्ट 60. सो 120 हो गया, 60 और 60, हमें तो 75 चाहिए. सेकंड 60 का बाइसेक्टर करो, सो ये दो पॉइंट, ये जो दो पॉइंट है वहां से एक पॉइंट इक्विडिस्टेंस मुझे चाहिए. सो आई एम ड्रॉइंग सर्कल विथ दिस सेंटर एंड देन सर्कल विथ दिस सेंटर, और ये जो पॉइंट मिला, ऑलराइट, दैट इज इक्विडिस्टेंस फ्रॉम दिस टू पॉइंट. सो इफ आई ड्रॉ अ वेरी फेंट लाइन, इट इंटरसेक्ट्स दिस आर्क हियर, सो दैट सेकंड 60 इज डिवाइडेड इंटू 30 30, बट ये जो 30 है अगेन आई हैव टू डिवाइड इंटू 15 15, सो दैट 60 प्लस 15 विल मेक 75. सो ये दो पॉइंट ऑलरेडी मिला है, उससे एक पॉइंट चाहिए विच इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम दिस टू पॉइंट. फॉर दैट वंस अगेन आई एम गोइंग टू कंस्ट्रक्ट टू सर्कल्स, वन विद दिस सेंटर एंड अदर विद दिस सेंटर. सी वेयर दे इंटरसेक्ट, वी आर लकी, हियर दे इंटरसेक्ट. ऑलराइट, नाउ यू ड्रॉ दैट रे, ओके, ओरिजिनेटिंग फ्रॉम बी एंड पासिंग थ्रू दिस. चिल्ड्रन, आपको बहुत लंबा रे ड्रॉ करना है. देखो वो तो बहुत आगे गया, दैट वॉज द रीजन वाई आई वॉज टेलिंग, मैंने एक गलती की है, दिस शुड हैव बीन ड्रॉन लिटल बिट डाउन. एनी वे, या देर आर अदर मैथड ऑल्सो, इन दैट मैथड आई विल शो यू चिल्ड्रन. ओके, बेसिक्स समझ लो क्या कर रहे हैं हम लोग. सो आई गॉट टू पॉइंट बी एंड सी, एंड यू नो दिस एंगल measures 75, so A is somewhere on this ray, this is ray BY, A is somewhere on this ray, where, कहाँ है, देखना पड़ेगा children, A कहीं भी हो, यहाँ A हो, तो AB plus AC 13 होना चाहिए, यहाँ A हो, तो AB plus AC should be 13, anywhere, somewhere A is there, such that AB plus AC should be 13. How to do that? Children, what I am doing? I am constructing a circle with center B and taking radius 13, which cuts ray BY in point D. Ye triangle ABC, the fourth point is D. So, main ek naya point D lunga aur nayi line segment BD lunga on this ray, such that its length is equal to 13. I don't know that would be possible or not. It's not possible, children. It's not possible. देखो ये, ये अब देखो कहां आएगा, आ ही नहीं रहा है, करेक्ट. सो आई विल जस्ट चेंज अ बिट, 13 से मैं 10 ले लेता हूं, आई एम टेकिंग 10. ऑलराइट, नाउ लेट्स सी इफ दैट 10 इज पॉसिबल. सो हियर आई एम टेकिंग द रेडियस 10, दैट्स रेडियस 10. कंस्ट्रक्ट सर्कल विथ सेंटर बी and radius 10, we are lucky, वो मिल रहा है. This new point is D, this new point is D, ये Y है, ये D है. So that is the step, construct circle with center B and radius 10, which intersects ray BY in point D. Alright, अभी भी A नहीं मिला है, we haven't got A. अभी A पाने के लिए what we are going to do, we are going to join D and C by means of a line segment. So done. Next step is join, draw line segment CD. Done. Now what we are going to do? We are going to draw perpendicular bisector of this CD. ये जो CD है, उसका perpendicular bisector. तो आप कैसे perpendicular bisector construct करते हैं? You all construct two circles, one with center C and other with center D. और जब radius choose करते हैं, तो मिडल में पेंसिल लो और मोर देन हाफ, दैट्स इट,
नाउ सर्कल विथ सेंटर बी, पहला आर्क थोड़ा बड़ा सीडी के एक हाफ प्लेन में और सीडी के दूसरे हाफ प्लेन में, मैंने बड़ा आर्क ड्रॉ किया बिकॉज आई डोंट नो वेयर इट विल इंटरसेक्ट। नाउ सेम रेडियस सेंटर बी, देखो कहां इंटरसेक्ट हो रहा है, समवेयर हियर, और ये कहां इंटरसेक्ट हो रहा है, समवेयर हियर। सो दिस इज द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन एंड दिस इज द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन। आई एम गोइंग टू ड्रॉ लाइन थ्रू दिस, दिस इज लाइन एल, द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ लाइन सेगमेंट सी डी, एंड इट इंटरसेक्ट्स यस बी डी इन पॉइंट ए। चिल्ड्रन दिस इज पॉइंट ए, सो यू वन द थर्ड पॉइंट, ए और सी को जोड़ दो सो ट्राइंगल भी मिल गया, दिस इज ट्राइंगल ए बी सी, सो रिक्वायर ट्राइंगल ए बी सी इज दस कंस्ट्रक्टेड। चिल्ड्रन इट्स वेरी क्लियर दिस ट्राइंगल हैज बेस हुज लेंथ इज 7 सेंटीमीटर, इट हैज एंगल बी हुज मेजर इज 75 डिग्री, दिस टू थिंग्स आर वेरी क्लियर, बट हाउ कैन ए बी प्लस ए सी बी इक्वल टू 10? वेरी इंटरेस्टिंग। नाउ दिस सी डी इज अ लाइन सेगमेंट, दिस लाइन एल इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, सो यू नो एनी पॉइंट ऑन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर आई मेक इट ग्रीन। चिल्ड्रन दिस ग्रीन लाइन इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ए इज अ पॉइंट ऑन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, यू नो दिस परपेंडिकुलर बाइसेक्टर के ऊपर वाला पॉइंट इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम द एंड पॉइंट डी एंड एंड पॉइंट सी, सो दिस टू आर इक्वल। आर यू गेटिंग मी चिल्ड्रन? दिस टू आर इक्वल। ओके, नाउ जस्ट ऑब्जर्व व्हाट इज ए बी प्लस ए डी इक्वल टू 13, है ना? बी डी आपने 13 लिया था, अब बीच में एक पॉइंट मिला बी डैश ए डैश डी, सो ए बी प्लस ए डी शुड बी 13, बट दिस ए डी इक्वल टू ए सी, वाई ए डी इज इक्वल टू ए सी, बिकॉज ए इज अ पॉइंट ऑन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, सो द एंड पॉइंट सी एंड डी आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम ए, सो ए डी इक्वल टू ए सी। नाउ इंस्टेड ऑफ ए डी आई कैन राइट ए सी बिकॉज वी नो ए डी इज ए सी, सो इन प्लेस ऑफ ए डी ए सी इक्वल टू 13। अब चेक कर लो ए बी प्लस ए सी 13 ऑटोमेटिकली मिल गया। आर यू गेटिंग मी चिल्ड्रन? आई होप दैट इज क्लियर टू यू। ओके, चलिए नाउ आई कंस्ट्रक्ट सेम फर्स्ट मेथड ओनली, लेकिन अब नेक्स्ट में हम 13 लेंगे। ऑलराइट, ओके, अभी जो मेथड वन ही है लेकिन उसमें क्या करेंगे, चलिए एकदम नीचे से मैं लेता हूं नाउ। दिस इज रे बी एक्स, ऑल राइट, बी सी इज 7, सो आई एम गोइंग टू कंस्ट्रक्ट सर्कल विथ सेंटर बी एंड रेडियस 7, सो हियर इज 7, ओके, सो लेट मी कंस्ट्रक्ट सर्कल विथ सेंटर बी एंड रेडियस 7 विच इंटरसेक्ट्स बी एक्स इन पॉइंट सी। All right, children? Okay. I'll have to draw angle of measure of 75 degree. So let's do that. Okay. Kaise 75? So almost a semicircle. Okay. Then first 60, second 60, second 60 ko bisect karenge. और ये पॉइंट और ये पॉइंट, सी आई एम नॉट ड्रॉइंग अ लाइन नाउ, ये पूरा लाइन नहीं ड्रॉ कर रहा हूं, वो लाइन का उसी भाग में ड्रॉ कर रहा हूं जो ये आर्क को इंटरसेक्ट करता है, सो ये 30 और ये 30, नाउ दिस फर्स्ट 30 अगेन आई एम गोइंग टू बाइसेक्ट, सो ये सेंटर से एक रेडियस सर्कल और ये सेंटर से एक सर्कल एंड दे आर इंटरसेक्टिंग हियर, दिस रे आई एम गोइंग टू ड्रॉ very long ray, all right, ray BY such that angle YBC is equal to 75 degree, and this is 7 centimeter BC. Children, on this ray
am going to get a point B, D, D, new point D, such that BD is equal to 13. अब 13 होगा. ये मैंने ऊपर से ड्रॉ किया इसलिए उसके लिए मैंने चेंज कर दिया था 10. Okay, please try to understand. Fine. Now, yeah, it will be possible to get 13 now. Here is 13. Yeah, big one. Yeah, can you get it? Just see, on 13th mark and pencil is on the first mark. So, construct circle with center B and radius 13. My God, वो Y पे ही आया. So this Y is now D. और Y को जरा आगे बता दूं. So this point is D. Is that clear to you? All right. Now draw line segment CD. Very light. Okay. After that you are going to construct perpendicular bisector of line segment CD. वो भी बड़ी line segment है. So ये center C के साथ रेडियस हाफ तक लो और हाफ से थोड़ा ज्यादा कर दो. एक यहां और दूसरा बाहर जाएगा. चल होप वो इंटरसेक्ट हो. ओ वी आर लकी मिल गया. एंड हियर ऑल्सो वी आर दैट्स वाई द फर्स्ट आर्क ड्रॉन शुड बी क्वाइट बिग. दिस पॉइंट एंड दिस पॉइंट आई गॉट टू पॉइंट्स सो आई कैन ड्रॉ लाइन थ्रू दिस टू पॉइंट्स. नाउ दिस टू पॉइंट्स आर इक्विडिस्टेंस फ्रॉम सी एंड डी सो लाइन पासिंग थ्रू दिस टू पॉइंट्स is actually perpendicular bisector. हल्के हाथ से कोई प्रेशर नहीं एकदम हल्के हाथ से यह ड्रॉ करो. This is line L, the perpendicular bisector of line segment CD. It intersects BD at point A. हो गया. Now draw line segment joining A and C, and that's your triangle. If you want, you can darken this triangle now. But while darkening, make sure that you do not see double lining. Single lining dikhni chahiye. Alright, children. So triangle ABC is constructed such that BC is 7, angle B is 75, and AB plus AC will be here. AB plus AC is equal to 13 this time. Niche se liya. Ya upar se liya tha, isliye maine 10 kar diya tha. Is that clear? So this is method one, children. Now we move on to the next one, second method. That is also very easy, children. So can we see the second method now? All right. The question is saying, construct triangle ABC in which BC equal to 7 centimeter, angle B is 75 degree, and AB plus AC equal to 13 centimeter. That means base is given, which is BC. One base angle is given, which is angle B, and sum of other two sides, that is AB plus AC. So children, what have you got to construct? Triangle. Which triangle? Triangle ABC. So which three points are required? A, B or C? Dot A, B, C or draw kar lo. Yeah, suppose A, A, B or C, because to draw the triangle you need three points. तो ये रहा. ऑलराइट. सो ट्राइंगल एबीसी बन गया. बट इट दिस ट्राइंगल डज नॉट सेटिस्फाई एनी ऑफ दिस कंडीशन. चिल्ड्रन, आई डिड दिस वर्क जस्ट फॉर यू टू अंडरस्टैंड दैट वी नीड थ्री डिस्टिंक्ट पॉइंट्स टू कंस्ट्रक्ट ट्राइंगल. तो यहां एक पॉइंट तो जहां चाहो वहां ले लो. कौन सा बेस है? बीसी. तो आई टेक बी हियर. नीचे से लेना. अब गलती मत नहीं करेंगे हम. सो दिस पॉइंट इज बी. सो आउट ऑफ थ्री पॉइंट ए बी एंड सी वन पॉइंट बी आई गॉट. आई चोज बी बिकॉज बी सी इज वन साइड गिवन टू अस. ऑल राइट. नाउ आई कैन गेट द सेकंड पॉइंट सी ऑल्सो. हाउ फार इज सेकंड पॉइंट सी फ्रॉम बी? 7. सो आई विल ड्रॉ अ रे फर्स्ट. वेरी लाइट हल्के हाथ से. ऑल राइट. And on this ray, I'm going to get the point C, which is at a distance of 7 centimeter. Here it is, 7 centimeter. So construct circle with center B and radius 7, which intersects this ray, let's say BX, in point C.
ऑल राइट, सो दो पॉइंट मिल गए आउट ऑफ थ्री, बी और सी, एंड बी सी इक्वल टू 7 सेंटीमीटर, दैट इज सेटिस्फाइड, वन थिंग इज सेटिस्फाइड। ऑल राइट, अब आपके पास एंगल बी चाहिए 75, बी पॉइंट इज ऑलरेडी देयर और वन आर्म इज ऑलरेडी ओरिजिनेटिंग फ्रॉम बी, आई नीड अदर आर्म ओरिजिनेटिंग फ्रॉम बी सो दैट द एंगल बिटवीन द टू आर्म्स इज 75 डिग्री, सो इट्स कंस्ट्रक्शन ऑफ एंगल ऑफ मेजर 75 डिग्री। वंस अगेन आई रिमाइंड यू, बेसिक कंस्ट्रक्शन इज ऑफ 60, सो आप सब वो 60 से ही स्टार्ट करना पड़ेगा आपको। देखते हैं 60, नेक्स्ट 60, ऑल राइट, सेकेंड 60 को आप बाइसेक्ट करोगे, नाउ वी आर फैमिलियर चिल्ड्रन, ये सेंटर से दूसरा आर्क, ऑल राइट, और ये दो पॉइंट से जाने वाली रे, यहां से यहां 60 और यहां से यहां 30, तो वो तो 90 हो जाएगा, सो 90 में मुझे नहीं ड्रॉ करना है, मुझे तो 75 चाहिए, सो पूरी लाइन भी नहीं ड्रॉ करूंगा, उस लाइन का जस्ट अ पार्ट जो यहां इंटरसेक्ट होता है, सो ये 30 है उसको बाइसेक्ट करना है, ये 30 को आधा आधा करना है, फॉर दैट आई हैव टू ऑब्टेन अ पॉइंट समवेयर हियर व्हिच इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम दिस टू पॉइंट्स, ये पॉइंट और ये पॉइंट, सो एक सर्कल विद दिस पॉइंट हैविंग इट सेंटर, दूसरा सर्कल विद दिस पॉइंट हैविंग इट सेंटर, दोनों कहां मिल रहे हैं, यहां, एंड दैट इज द पॉइंट विच इज इक्विडिस्टेंट फ्रॉम दिस टू पॉइंट्स, यस, सो इफ यू ड्रॉ अ रे अ लॉन्ग वन एज लॉन्ग एज यू कैन, ऑलराइट, दिस इज बी वाई, सच दैट एंगल वाई बी सी इक्वल टू 75 डिग्री। ऑल राइट चिल्ड्रन, इस समय इसमें मैं पॉइंट ऑफ कंस्ट्रक्शन, स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिख पाया था बिकॉज ऑफ दिस मिस्टेक दैट आई मेड, ओके चिल्ड्रन, सो हियर वी वोंट मेक दैट मिस्टेक, इनफैक्ट वी हैवंट। ऑल राइट चिल्ड्रन, लेट मी राइट द स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन हियर, और इसका स्टेप नेक्स्ट सम में लिखेंगे। So what is the first step that you performed? Yes. Draw any ray BX. Then what you did? Construct circle with center B. Construct a circle with center B and radius 7 which cuts, or you may write intersects, ray BX, ray BX in point C. Then what you did? You constructed ray BY. Construct a ray BY such that angle YBC, YBC, or you may say YBX, dono ek hi hai, is equal to 75 degree. Uske baad kya karna hai? चिल्ड्रन यू हैव टू ऑब्टेन ये ए ट्राइंगल ए बी सी और उसका फोर्थ पॉइंट ए बी सी के बाद ऑर्डर में डी आएगा, सो वी आर गोइंग टू ऑब्टेन पॉइंट डी ऑन दिस रे सच दैट बी डी इक्वल टू 13, करेक्ट, शुड आई राइट द पॉइंट फर्स्ट, यस, so here construct a circle with center B and radius 13 which cuts, कौन सी रे, ये नई वाली रे, the ray BY at point D, चलिए स्टेप्स कर देते हैं, 13 बहुत ही बड़ा रेडियस, यहां 13 है और पेंसिल को बड़ा एक्सटेंड करना पड़ेगा, इज इट ओके, यस, सो सर्कल विद सेंटर बी एंड रेडियस, देखा गड़बड़ हो गया ना चिल्ड्रन, देखो बहुत लंबा रे ड्रॉ करना पड़ेगा, ये भी बाहर जाएगा ऐसे, और ये पॉइंट को मैंने बता दिया वाई, ऑलराइट, नॉट दिस, और यहां जो इंटरसेक्ट हो रहा है That point is D, all right? A point D. Now join D and C.
join D and C. All right, children. So next step is draw line segment CD या DC जो भी कहो. All right. इस method में मैं CD का perpendicular bisector नहीं ले रहा हूं. I am going to draw one ray from originating from C and intersecting BD and that point will be A such that this angle यहां से जो ray आएगी ये angle और ये angle equal हो. So this time not bisector of CD but congruent angle construction we are going to do. Okay? Yes, we are going to construct angle C congruent to angle D. ये वाला C नहीं, एक नया ray. So for that, what should I be doing? Yes, I'll take D as center and cut the two arms of that angle D in two distinct points. Same thing I'm going to do here. Now center C loop. और ये एक रे है, ये रे है ना सी की, ये भी है लेकिन इस तरफ लेना है, ऊपर ऊपर की तरफ लेना है. सो आई एम ड्रॉइंग आर्क एज बिग एज दिस इंटरसेक्टिंग एक रे ये. ओके, नाउ ये जो डिस्टेंस है वो रेडियस ले लेते हैं बिटवीन द टू पॉइंट्स. ठीक है, देख लो. ओके, नाउ सेम रेडियस वाला सर्कल यहां with this point of intersection. All right, now this point that you got, you are going to draw a ray. Let's say this is ray CZ which intersects BD in point A. Third point bhi mil gaya, A B or C triangle mil gaya. Did you understand? So now what you are doing, Construct a ray CZ, construct a ray CZ such that angle ZCD is congruent to angle BDC, angle BDC. आपको यही पॉइंट अलग तरीके से लिखना है तो ऐसे लिख सकते हैं, कंस्ट्रक्ट एंगल जेड सी डी कॉन्ग्रुएंट टू एंगल बी डी सी विच एंड रे सी जेड इंटरसेक्स BD at point A. यहां कुछ लिखना रह गया, construct ray CZ such that this and it intersects of course BD at point A. I think this point is okay. Construct ray CZ such that angle ZCD equal to angle BDC and which intersects BD in point A. Okay? Either this या this point, दो में से कोई भी एक point लिख सकते हैं. और okay, फिर तो finished, A मिल गया. So you got that triangle. Required triangle ABC is thus constructed. Clear children? अब यहां फंडा क्या है, how, कैसे ये AB plus AC becomes 13. बहुत आसान, ये दोनों एंगल हमने कॉन्ग्रुएंट ले लिए. अब देखो क्यों ये रे के साथ हमने लिया, तो ये एक ट्राइंगल के दो एंगल कॉन्ग्रुएंट, तो ये एंगल के सामने एडी, ये एंगल के सामने एसी, दे आर इक्वल. नाउ यू नो एडी आपने कितना लिया था, एडी हाउ फार वाज डी 13, बट डी के ऊपर एक पॉइंट मिल गया अभी बी डैश ए डैश डी. सो एडी इज ए बी प्लस बी डी, एडी की जगह पे ए बी प्लस बी डी दैट इज इक्वल टू 13. नाउ दिस ए डी इक्वल टू ए सी. चिल्ड्रन कुछ गलती, बी डी यहां बी डी इज 13 एंड बी डी इज ए बी प्लस ए डी, बी डी इज ए बी प्लस ए डी, बट दैट ए डी इज इक्वल टू ए सी.
सो ये एडी की जगह पे एसी लिख लो, दैट इज 13। सेम ये सीधा आपको मिलता, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ड्रॉ करते तो भी वो यही मिलता, ऑलराइट। और ये सीधा आपको इक्वल डिस्टेंस मिलता है, यहां आपने कॉन्ग्रुएंट एंगल ड्रॉ किया। इज दैट क्लियर टू यू चिल्ड्रन? आई होप यू हैव अंडरस्टूड। ऑलराइट, सो नाउ वी सी द नेक्स्ट सम, नंबर टू। उसमें कुछ मेजरमेंट्स अलग है। अब चॉइस इज योर्स वेदर यू वॉन्ट टू ड्रॉ बाइसेक्टर ऑफ सी डी या एंगल कॉन्ग्रुएंट एंगल सी कॉन्ग्रुएंट टू एंगल डी। आई थिंक बाइसेक्टर आसान रहेगा, हम वही करते हैं अभी यहां। ऑलराइट चिल्ड्रन, लेट्स सी द स्टेटमेंट। कंस्ट्रक्ट ट्राइंगल पी क्यू आर। सो 3 पॉइंट पी क्यू और आर चाहिए। पहले 2 पॉइंट पी और आर मिल जाएगा, पी और आर के बीच डिस्टेंस 6, फिर एंगल आर 90 डिग्री चाहिए और सम ऑफ रिमेनिंग टू साइड 12 सेंटीमीटर चाहिए। ओके, यहां एक एक्स्ट्रा स्टेटमेंट है, ऑल्सो मेजर द लेंथ ऑफ पी क्यू। वंस द ट्राइंगल पी क्यू आर इज कंस्ट्रक्टेड यू हैव टू मेजर द लेंथ ऑफ पी क्यू। चलिए पहले देखते हैं स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन, यहां लिखेंगे। ऑलराइट, और कंस्ट्रक्शन यहां करेंगे। फाइन, आपको पता है नीचे से लेना है, एकदम नीचे से लेते हैं हम लोग। यहां से कौन सा पी आर, मतलब पहले पॉइंट पी ले लिया और पी से मैंने एक रे ड्रॉ कर दी, पी एक्स। हाउ फार इज आर फ्रॉम पी? यस, 6 सेंटीमीटर, करेक्ट। सो आई विल ड्रॉ अ सर्कल विथ सेंटर पी एंड रेडियस 6। उसके लिए ये 6 पे राउंडर का पॉइंट और फर्स्ट मार्क पे पेंसिल का पॉइंट मिल गया। सो लेट्स ड्रॉ सर्कल विथ सेंटर पी एंड रेडियस 6 सेंटीमीटर। सो दिस पॉइंट इज आर, रेडियस यू हैव टेकन इज 6, सो दिस इज 6 सेंटीमीटर। सो ट्राइंगल पी क्यू आर के पी और आर मिल चुके, अब हमें चाहिए क्यू। दैट वुड बी समवेयर हियर। ओके, कैसे? चलो, एंगल आर ऑफ 90। ओ चिल्ड्रन, एंगल आर इज हियर, एंगल आर ऑफ 90, आर यहां है। सो यहां रे ड्रॉ करनी पड़ेगी। ओके, सो 90 हो 30 हो कोई भी एंगल हो, एंगल आर से हमें पहले 60 का ऑलमोस्ट का सेमी सर्कल, फिर ये सेंटर लेके 60, ये सेंटर लेके सेकंड 60, सेकंड 60 का आप बाइसेक करो तो ये सेंटर लेके एक सर्कल ड्रॉ करो और ये सेंटर लेके दूसरा सर्कल ड्रॉ करो। वेर एवर दे मीट दैट विल डिवाइड, यस दिस 16 टू 30, 30 हमको 60 और 30 90 ही चाहिए। सो दिस विल बी अवर सेकंड रे। लंबा सा रे ड्रॉ करो, इस बार मैं और ऊपर लेता हूं। ऑलराइट, और यहां कहता हूं दिस पॉइंट इज PX, अब RY, such that measure of this angle is 90. Alright, on this RY, your point Q will be there, जो remaining point है. Alright, such that PQ, ये, plus QR, ये, is equal to 12. So you know what you have to do? Yes, ये पहला point P, दूसरा Q, तीसरा R और चौथा S. So you are going to plot point S on ray RY such that RS is equal to 12. चलिए वो भी लंबा होगा, 13 के नजदीक ही है, ये 12 है, करेक्ट। और पेंसिल का पॉइंट स्टिल एक्सटेंड करिए, देख लीजिए दोनों पॉइंट। सी दिस, दिस इज ऑन 12 और ये फर्स्ट मार्क। सो कंस्ट्रक्ट सर्कल विथ सेंटर R एंड रेडियस 12 विच इंटरसेक्ट्स आर रे आर वाई एट पॉइंट न्यू पॉइंट एस। यस, नाउ यू ड्रॉ लाइन सेगमेंट पी एस, ड्रॉ लाइन सेगमेंट पी एस और वो पी एस का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ले लो। ऑलराइट, तो सेंटर पी हाफ तक पेंसिल और उससे ज्यादा ले लो, ये फर्स्ट आर्क, ये सेकेंड आर्क। पहला आर्क थोड़ा बड़ा लंबा। नाउ सेंटर एस, लकी इट इंटरसेक्ट्स देयर,
एंड हियर सेकंड आर्क छोटा जहां इंटरसेक्शन होता है वही. सो दिस इज वन पॉइंट इक्विडिस्टेंस फ्रॉम पीएनएस, दिस इज अनदर पॉइंट ऑल्सो इक्विडिस्टेंस फ्रॉम पीएनएस. सो इफ यू ड्रॉ लाइन थ्रू दिस टू पॉइंट्स इट विल बी परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. एकदम हल्के हाथ से, नो प्रेशर ऑन द पेंसिल इज गिवन बाय हैंड, हैंड से कोई प्रेशर नहीं है. दिस इज लाइन एल, दिस इज बाइसेक्टर, इट इंटरसेक्ट्स आर एस इन पॉइंट क्यू. ओके, नाउ यू जॉइन दिस क्यू विथ पी, है ना चिल्ड्रन. अब बेसिक्स तो समझाया, ये दोनों इक्वल होंगे बिकॉज दिस पॉइंट इज ऑन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. सो क्यू एस और क्यू पी दे आर इक्वल, और हमारा आर एस 12 है. आर एस इज क्यू आर प्लस क्यू एस, लेकिन ये क्यू एस इज पी क्यू, सो पी क्यू प्लस क्यू आर हो गया. लेट्स राइट द स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन. व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप? ड्रॉ एनी रे पी एक्स, कंस्ट्रक्ट ये आर पॉइंट के लिए, कंस्ट्रक्ट अ सर्कल विथ सेंटर पी एंड रेडियस 6 विच इंटरसेक्ट्स रे पी एक्स एट पॉइंट आर. नाउ यू आर कंस्ट्रक्टिंग रे आर वाई. कंस्ट्रक्ट अ रे आर वाई सच दैट एंगल वाई आर पी, वाई आर पी इज इक्वल टू 90 डिग्री. उसके बाद आपने क्या किया? यस, प्लॉट पॉइंट एस ऑन रे आर वाई सच दैट आर एस इज इक्वल टू 12 सेंटीमीटर. उसको अलग तरीके से भी लिख सकते हैं, कंस्ट्रक्ट सर्कल विथ सेंटर आर एंड रेडियस 12 विच इंटरसेक्ट्स रे आर वाई इन पॉइंट एस. ठीक है, देन ड्रॉ लाइन सेगमेंट, कौन सी? एस पी. उसके बाद ये लाइन एल, कंस्ट्रक्ट लाइन एल कॉमा द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर ऑफ पी एस या एस पी विच कट्स रे आर वाई या विच कट्स आर एस एट पॉइंट क्यू. बस ड्रॉ लाइन सेगमेंट पी क्यू, required triangle PQR is thus constructed. I hope that is clear to you. So when you take perpendicular bisector, these are going to be the steps of construction. And when you construct congruent angle, slight change. You can write it on your own with your understanding, correct? Fine. So here we end the session. See you in the next session with new construction. Till then, goodbye.